भाई ये मैसेज सबके मोबाइल पे आ रहा है, तो ये मैसेज आखिर है क्या? ये इमरजेंसी अलर्ट सबके मोबाइल पे आ रहा है। पहली बात तो आप लोग को घबराने का कोई जरूरत नहीं है, बस ये टेस्टिंग मैसेज, ये एक आपदा प्रबंधन के द्वारा भेजा गया मैसेज है। ये अभी टेस्टिंग ट्रायल में है, इसीलिए 3-4 बार ये मैसेज हम लोग के मोबाइल पे आया। हमारे आसपास के एरिया में जब भी कोई आपातकाल स्थिति होगा तो ये मैसेज आए और इसमें हर एक डिटेल्स रहेगा कि आपको यहाँ पर से जगह खाली करना है, ये क्या करना है, ये हर एक चीज। इमरजेंसी अलर्ट विदाउट डाटा के भी आपके मोबाइल पे आ जाएगा, बस शर्ते मोबाइल में आपका सिम कार्ड होना चाहिए। हाई लेवल पे तूफान आने वाला है या भूकंप आने वाला है, कुछ भी ऐसा है अगर सरकार को लगेगा तो तुरंत आप लोग को अलर्ट किया जाएगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।